Assalamu alaikum. So in case you're wondering what kind of a start we have to this morning. So my start up this morning is taking away this lace from this dupatta. So I'm trimming away at the edges, inshallah, with my cup of tea and my newly refurbished room. Now today's mission is to actually make these two tops to go with this lehenga that I briefly showed yesterday. So anyway, it's a beautiful, beautiful day. As you can see, I have managed to where has my light gone? I don't know, my light seemed to have gone. Are we getting a better light now? That's it. It's because of the outside light. Yes, that's my beautiful corner that I have designated for my video recording. Lots of washing outside. Outside garden is going to be my next mission. I bought the paint and stuff, but I want to move the shed and I want to have an outside room put in. So inshallah, that's going to be my next mission. I also want to do some decking in the garden. And yeah, that's basically my garden, front garden, back garden, sorry. My front garden is looking very nice with all my beautiful flowers and stuff. That's my front garden. That's the beautiful view of the canal from my living room. That's one of the beauties of this house that I love. The view and the total layout is absolutely beautiful on this property. So last night I finished my frames. There we are, that's my three frames beautifully done and all my cushions completed. And yeah, just to get rid of the tools now. There we are. The mess never clears up because the work never ends. But that's, I suppose, that in itself is a blessing that Allah has blessed us with, the ability to be able to do things not only for ourselves but for others too. Assalamu alaikum. Okay, so I am cutting your suits and I am going through the array of stuff that we've got here. Now this material that you've bought for the tops, you know what, it's not really doing anything for me. It looks like it's gonna look like lining. Even if I jazz it up with all the laces and stuff, I somehow don't get the feel of it. Now this is your mum's garrarra, which I was thinking of unpicking and making into the tops, but I need your feedback on it. And now also advise me on what was the bottoms to go with this. And then these are all the laces that I've taken apart, I've taken out, that actually go with the suit, but I need your feedback on what you want, how you want this doing. Assalamu alaikum. So I'm going to show you some work on what is quality and what is grade 2 when it comes to having embroidery work and stone work done on clothing. So generally, to jazz stuff up like this, you can have it done in two ways. So isko is par jo kaam kiya gaya hai ye do tarike se ho sakta hai. Ek hai ki jis par jo hai halki kism ki jo stone work wagaira hai wo laga kar isko इमीडिएट इफेक्ट तो दिया जाता है, लेकिन उसकी जो, जब उसको क्लोज नज़दीकी से देखते हो तो उसकी जो चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं, जो कि उसका मटेरियल इस्तेमाल किया गया है, वो ग्रेड 2 और उसकी क्वालिटी इतनी डाउन है कि वो क्वाइट अपारेंट है. तो आई सपोज ये जब बनाया गया था इसने अपना पर्पस जो है वो सर्व कर दिया. और लेकिन अगर आपकी समझ नहीं है इन चीज़ों की, तो आप अगर किसी के पास जाते हो, उसको बोलते हो कि आप, मैंने ये काम करवाना है, तो वो आपको अच्छा भला पैसा लेकर काम करके देगा, लेकिन वो अपना कट लगाएगा. और वो जब क्वालिटी की जब चीज़ें ख़रीदने जाता है तो वो ऐसी चीज़ें ख़रीदता है जो सस्ते दाम की होती हैं और फिर उनकी क्वालिटी ऐसी नहीं होती. तो उसमें जो है कैसी चीज़ें, जब आपने ऐसा कुछ चीज़ ऑर्डर करनी है या बनाने वाले
हैं, आप किसी कस्टमर से आप एक रकम ले रहे हैं, तो उसकी फिर आपने क्वालिटी देनी है। तो क्वालिटी का जायजा कैसा लेना है, वो अगर हम इन स्टोन्स को देखें तो ये हल्की किस्म का स्टोन है, और दिस इज़ द प्रॉपर स्टोन, क्रिस्टल स्टोन और डायमंड ही दैट इज़ यूज्ड ऑन हैवी हैवी किस्म के कामों पर इस्तेमाल किया जाता है। इसकी मैं आपसे आपके साथ एक छोटी सी स्टोरी शेयर करती हूँ। ये मेरी रिंग जो है, ये बहुत लोगों ने देखी है, बहुत लोगों ने पसंद भी की है। ये मेरा एक यू खुद से लाइक अ स्टेटस सिंबल है, जो मैंने अपनी उंगली से काफ़ी अरसा से पहनी हुई है। तो ये मैंने 2004 में, जो 2005-06 में मेरा ख्याल ली थी, तो उस वक़्त से मैंने पहनी हुई थी। तो लास्ट टाइम जब मैं पाकिस्तान आई तो मुझे एक जानने वाली ने मेरी ये रिंग देखी और कहती है कि मुझे बहुत पसंद आई है, लेकिन ये कहीं से मिल नहीं रही। तो मैंने जो है उसको बोला कि चलो, मेरे जानने वाले काफ़ी दूसरे हैं, गोल्ड स्मिथ्स वगैरह हैं, तो मैं आपके लिए जो है ना बनवा कर ले आऊँगी। तो ये रिंग मैंने दी किसी को और उसको बोला कि आप मेरे लिए ऐसी ही रिंग तैयार करवाएं। तो अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह वाला आलम, उस बंदे ने क्या किया। लेकिन जब मेरी रिंग वापस आई तो इसका जो एंड था, इसकी ये जो जगह थी, एंड जो थे वो हर चीज़ पर जो है अड़ रहे थे। जैसा मैं जिस चीज़ को भी हाथ लगाती तो वो ऐसे पकड़ लेती थी। तो मुझे ये लगा कि इसने जो है ना मेरी अंगूठी से जो है ना कुछ किया है, यानी स्टोन निकाला है, जिसकी वजह से ये अपनी जगह से हट गई है। तो मैंने काफ़ी फ़स ये क्रिएट किया कि ये आपने क्या किया। फिर उसको जब नज़दीकी से देखा तो मुझे लग रहा था कि इसका स्टोन जो है वो रिमूव हो गया, और उसकी जगह जो है, जो स्टोन था वो उसका काफ़ी डलर लुक था। तो मुझे काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई और मैंने ये मसला जो है काफ़ी छेड़ा और काफ़ी रोला भी किया कि ये उसने नंबर मेरे साथ जो है धोखा किया है, और मेरा जो नग था अंगूठी का वो उसने निकाला है और उसकी जगह उसने रिप्लेसमेंट की है। अलबत्त फिर मैंने क्या किया कि उधर मेरा एक और जानने वाला गोल्ड स्मिथ था, उसको मैंने दी, और उससे मैंने बकायदा पैसे ज़्यादा देकर इसकी सफाई करवाई। और इससे जो है ये वो कह रहा था कि यह कोरियन या मलेशियन या पता नहीं किधर का नग है, वो उसने डाला और इसको जो है ना राउंड ऑफ करके इसके एजेस ठीक करके दिए। तो लेकिन जब ये अभी थोड़ा इसका लुक जो है वो चला गया है, जब नया नया ये डाला गया था तो इसका काफ़ी खूबसूरत दूसरा था, लेकिन जब जब से ये वापस होकर आई थी, वो जो गोल्ड स्मिथ था वो जेलम से था, तो उससे जब से मैंने करवाई थी तो इसका काफ़ी उगली लुक था। मैं आपको क्या बताऊँ, ये काफ़ी फस मैंने क्रिएट की, उसको मैंने तस्वीरें वगैरह भेजी और बहुत सारा रोला हमारा हुआ इस बात से। तो ये स्टोरी बयान करने का ये मतलब है कि पाकिस्तान में नंबर दो कोई भी इस वाला है तो वो नंबर धोखा करने पर हर बंदा तला हुआ है। और जैसा कि ये अगर हम इंडिया से काम करवाते हैं, लहंगाज़ वगैरह, मेरी अपनी डॉटर इन लॉज के शादी के लहंगे हैं जो मैंने इंडिया के बने हुए थे, तो उन पर इतना हैवी स्टोन वर्क, ऐसा इतना खूबसूरत स्टोन वर्क इस्तेमाल किया गया है कि डिस्पाइट 14 साल के बाद भी उनकी लुक इतनी खूबसूरत है कि अभी भी उनकी शाइन बेइंतहा है। अगर इसके बनिस्बे आप इस पर देखें तो इनका जो प्लास्टिकी लुक है, डलर लुक है, वो क्वाइट अपारेंट है। दूसरा ये मकसद वीडियो शो करने का ये था कि ये तमाम जो है उन्होंने नग वगैरह लगाए हैं, लेकिन ये काफ़ी हल्के किस्म के। दूसरा ये जो तिले की कढ़ाई की गई है, ये भी इस वेरी वेरी वो यू कुड से वायरी। तीसरा नंबर, जब ऐसी चीज़ कोई भी बनाएं, अपने ऑर्डर पर तैयार करवाएं, तो इस चीज़ पर आप करें कि दिस इज़ द लोएस्ट क्वालिटी ऑफ द पाइपिंग दैट यू कैन बाय, दिस लुक्स वेरी वेरी टैकी एंड देर आर सम वेरी वेरी गुड क्वालिटी टाइप ऑफ पाइपिंग्स एज वेल दैट यू कैन यूज़ दैट गिव अ वेरी नाइस इफेक्ट। और फिर उसके बाद यह है, यह तो अलबत्ता पाँव के नज़दीक आता है, इसका तो कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन ऐसी चीज़ें जो हैं, दिस इज़ वॉट गोज़ एंड स्पॉयल्स लुक ऑफ द क्लॉथ। यह स्टिचिंग का थ्रेड जो है वो मैच ना करना, यह तमाम चीज़ें जो हैं ये कपड़े को या लुक, चीज़ की लुक को जो है स्पॉइल करती हैं। सो इस वीडियो का दिखाने का मकसद, करने का मकसद यह था कि जब भी आप कोई चीज़, अगर आप खुद मौजूद हों पाकिस्तान में और अगर आप चॉइस कर रहे हैं,
तो यू नो ठहल दो, मैं 10 पाउंड ज़्यादा देने को तैयार हूँ, जब 50 लगाऊंगी तो 60 लगा लूंगी, लेकिन प्लीज़ आप मेरी चीज़ पर क्वालिटी का दूसरा इस्तेमाल करें। जाहिर है इसमें जो है सबसे बड़ा दूसरा है टाइम कंसम्पशन, ये तमाम लगाने पर, लेकिन अगर फिर आप 2 नंबरी करके इस पर हल्की किस्म की, दूसरा पाकिस्तान की अक्सरियत ऐसी है कि वो इस चीज़ का ध्यान नहीं रखते कि बाकी स्टोन्स जो हैं वो अगर गोल्ड दूसरे लगा रहे हैं, सिल्वर लगा रहे हैं, तो फिर एक आधा जो है ना, अगर उनके हाथ गोल्ड आ गया तो वो लगा देंगे। तो इन चीज़ों को जो है, अगर किसी बाहर की कंट्री में हो, अगर आप यूके की मार्केट से डील कर रहे हो, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इनको कहते हैं क्वालिटी कंट्रोल। और हमारा पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो है ये हमारी क्वालिटी कंट्रोल नहीं है। तो जब हम क्वालिटी कंट्रोल नहीं करेंगे तो हम किसी को भी मुतमैन नहीं कर सकते कि हम चीज़ आपको, यानी नंबर 2 जो होती है उसमें क्वालिटी कंट्रोल नहीं होता, रिजेक्टेड स्टफ़ होती है। तो हमारी प्रॉब्लम नाउज़बिल्ला ऐसा है कि हम लोग यूके वाले जो हैं, हमसे असल ज़्यादातर नंबर 2 जो है वो हमसे होती है, हमारे साथ होती है, हमारे साथ ये होता है मसला। उसकी वजह ये है कि हमारे पास, जब हम लोग पाकिस्तान जाते हैं तो हमारे पास मिनिमल टाइम होता है, हम जल्दी जल्दी इन चीज़ों की तलाश में होते हैं, और पैसा हमारे पास खूब होता है, हम पैसा लुटा कर चीज़ सेकंड ले लेते हैं, और उसकी वजह यही है कि हमारे पास लिमिटेड टाइम होता है, नसमझी होती है, और फिर हम वापस यूके आते हैं तो हमें इन चीज़ का बिल्कुल वाजिया जो है ना इल्म हो जाता है कि हमारे साथ क्या हुआ। तो उससे फिर क्या होता है कि दोबारे वो काम करने को हम तैयार ही नहीं है, पाकिस्तान से हम राबता रखने को दिल इतना बुरा हो जाता है कि यार गया था पाकिस्तान, मेरे साथ यह हुआ, नेक्स्ट टाइम आई डोंट इवन वॉन्ट टू गो देयर, यू नो उस पाथ को हमने ट्रेड ही नहीं करना। तो पाकिस्तान वाले फिर क्या बोलते हैं, नाफरमान हैं आप लोग, फलाने हैं, जाकर भूल जाते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है, बात यह है कि हमारे साथ धोखा हुआ है, हमारे साथ 2 नंबरी हुई है, चक्कर हुआ है, जिससे हमारा दिल बुरा हुआ, और फिर हमने तौबा कर ली कि ऐसे लोगों से या ऐसे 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 वास्ता डालने से बेहतर है हम उससे थोड़ा रुख अख्तियार कर लें, दूरी का रुख अख्तियार कर लें। ये वास्ते जो है ना, ये पढ़ते हैं फिर बंदे को पता चलता है कि हमने कैसा जो है। एनीवे, ये था मेरा पहला वीडियो का। दूसरा जो है, जो दूसरी चीज़ मैं करने वाली हूँ, वो भी मैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि ये तमाम चीज़ें पढ़ी हैं, इनके साथ मैं करने वाली क्या हूँ। अस्सलाम वालेकुम। सो दिस वीडियो इज़ अ फॉलो अप ऑफ माई प्रीवियस वीडियो। नाउ बेसिकली व्हाट्स हैपेंड इज़, some very old friends of mine have bought some outfits to me and they want these designing. So they've had these mehndi dupattas done for their own family wedding. They've worn them the once and they don't want to have the same look. They want to keep the dupatta, they want to keep the bottom, but they want to change the dress. So to change the dress, they've bought this plain fabric and requested to have this sewn into the tops. Now this fabric isn't doing anything for me. It looks like when I make this, it's going to end up looking like a lining, which I'm not really happy with, spending so much time and so much effort only to have a disappointing result. So I'm not really happy with that. So therefore, I want to sort of make this in such a way that it looks appealing. One, the color is a slightly duller version as well, and even though the fabric is this is a French crepe, but I'm not, it almost looks like lining, and I'm not really happy with it. Now to make this combination, I've taken out a big array of laces, but because it's not doing nothing for me, I am approaching a second option. My second option is, this is a garrarra, which I've previously shown for the kind of work that's been done on it. Now the advantage of a garrarra is that you can wear it for the occasion, but because it doesn't have a cut in it, this is the under the leg part area, and if we unpick this is going to come away as all one piece. So I can mix and combine this, and I can actually make into dresses, which is an option that I am considering. Okay, and for that I have requested
whether the customers are happy for me to go ahead and do that. So I'm just waiting for the response, and then I will unpick this and make this into two dresses, and I will actually guide you and show you how I'm going to be doing that as well. So ideally I would like to have this as a dress and this as a dupatta, because it looks far more attractive rather than having the full plain dupatta, a full plain kameez. Okay, so we have just managed to finally finish off this outfit, which we made the top from garrarra, which I'm proud to show. It did my finger in because it had a lot of beads. I am just going to press and steam this out for them, and inshallah then we are done. So before we do that, I just wanted to give you a little bit of a lowdown on, if you want your garments steamed, this is the kind of tool to use for all your special occasions. These are generally hard to press because of all the dabka work and all the So subhanallah, designing जो है वो असल designing जो है वो इसको कहते हैं कि कोई भी आप fabric लें, कोई भी आप जो है ना उसका alteration करें या उसकी changing करें, या black bin bag लें और उससे आप designing कुछ करके दिखा दें, तो बस designing इसी को कहते हैं। वैसे तो roll से या इस पर लेकर पैसा देकर तो हर बंदा काम करवा लेता है। This is the kind of inspiration that I like to give. Do watch the video on how I went on transforming a garrarra, a mum's garrarra, and how we managed to create two tops from the one garrarra. And mashallah, they're not small tops either. So आप ये देख सकते हैं, इसके लिए मैंने कुछ दो तीन चीज़ें थी जो आउटसाइड सोर्स की हैं। ये थोड़ा सा कपड़ा जो है वो एक्स्ट्रा लेकर आई हूँ, ये लेस जो है उसी सूट के दुपट्टे से उतार कर लगाई है, बट माशाल्लाह द रिजल्ट इज़ स्टनिंग। सो मेहंदी आउटफिट्स बनवानी हो तो दिस इज़ एन आइडिया, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल क्रिएशन।
नेट का दुपट्टा है, चारों तरफ जो है ये काम किया गया है, एम्ब्रॉयडर्ड ऑल द वे अराउंड, लपा लेस साथ लगाया गया है, और ये है फुल स्कर्ट इसका, इसका फुल व्यू आप देख सकते हैं। अच्छा, जो जो टॉप्स थी इनको मैंने तब्दील करके ये टू ओकेजन्स पर वोन किए गए हैं, और अभी भी इनकी ज़िंदगी बहुत सारी बाकी है, क्योंकि जब आप ऐसा कुछ बनवाते हैं ऐसे कलर्स में, तो इसके साथ आप वाइट लगा सकते हैं, इसके साथ आप पिंक लगा सकते हैं, इसके साथ आप ऑरेंज लगा सकते हैं। सो द वैरायटी ऑफ द अल्टरेशंस टू द स्कर्ट आर इनोमस। इसके ऊपर जो है आप लॉन्ग कमीज़ बनवा सकते हैं, छोटी छोटी बिल्कुल छोटी जो होती है जैसी इसकी साड़ी का टॉप होता है वो भी साथ अच्छा लगेगा। ये जो है ये थोड़ा सा थ्री क्वार्टर था, जमावार का अच्छा लगेगा, बनारसी का अच्छा लगेगा, दूसरा ओगंजा का या टिश्यू का या नेट का अगर आप तैयार करवाएं वो भी आप इसके साथ तैयार करवा सकते हैं, वो भी प्यारा लगेगा। सो ये एक आपके लिए आइडिया है। अगर आपकी टॉप्स आप ऐसी बनाते हैं, इस टॉप के साथ आप मुख्तलिफ जो हैं गरारा बनवा सकते हैं, शरारा बनवा सकते हैं, यानी कि यू नो ऑलवेज गो फॉर ऑप्शंस वेयर वो वैरायटी जो है ना वो मुख्तलिफ आप उस चीज़ को तैयार करवा सकें। तो अगर आप इस टॉप को देखें तो इसमें इतने कलर्स और इतना ब्यूटीफुल काम है कि ये मज़ीद कई फंक्शंस के लिए मुख्तलिफ डिज़ाइनों में मुख्तलिफ कलरों में पहना जा सकता है। सो ऑलवेज़ लुक फॉर वर्सटिलिटी व्हेन यू आर लुकिंग एट गेटिंग समथिंग यू नो मेड और समथिंग डिज़ाइंड, ताकि आपको वो एक दफ़ा ही पहनकर दूसरा ना पड़े, आप उसको उसकी चेंजिंग कर सकें, उसको मुख्तलिफ लुक्स जो है डिफरेंट सूटों के साथ दे सकें। सो दैट्स समथिंग दैट इज़ वेरी कॉमन इन द वेस्टर्न सोसाइटी वेयर यू नो वन टॉप गोज विद मल्टीपल बॉटम्स, वन ट्राउजर एंड यू कैन मैच इट विद सो मैनी डिफरेंट वेरिएशन ऑफ ब्लाउजेज। ये एक हमारे माशरे में इतना जो है ख़ास नहीं था। जब हम लोग लेते थे कपड़ा तो वो हम थ्री पीस में ही अमूमन लेते थे और वो पहना भी थ्री पीस में ही जाता था। अभी थोड़ा सा ट्रेंड आ रहा है, यहाँ वेरिएशंस और कॉम्बिनेशंस जो हैं चेंज हो रही हैं, बट इट्स ऑलवेज अ वेरी गुड आइडिया टू गेट समथिंग लाइक अ स्कर्ट मेड और buy a skirt like this which you can actually wear on multiple occasions. तो क्योंकि इसके साथ वेरिएशंस इतनी हैं, अगर फैमिली वेडिंग है तो उसके लिए यू नो यू कैन जैज़ इट अप विद अ स्कार्फ लाइक दिस, अगर किसी बार की शादी है तो स्कर्ट वही रखें लेकिन यू नो टोन इट डाउन विद अ प्लेन दुपट्टा एंड अ प्लेन टॉप। सो ये वेरिएशन हमने की हैं, दिस इज़ द सेकेंड टाइम दैट दिस पर्टिकुलर सूट हैज़ हैड अ वेरिएशन। माई सजेशन टू द ओनर्स ऑफ द स्कर्ट वुड बी येस ट्रेजर द दुपट्टा, ट्रेजर द स्कर्ट एंड गेट यू नो वेरिएशंस ऑफ टॉप्स मेड विद इट एज टाइम गोज बाय। कभी किसी की शादी पर एक कलर की पहन लें, कभी किसी की शादी पर, एंड अगेन इफ यू आर हैविंग द टॉप्स मेड उनके साथ भी सोचें कि इनके साथ हमने वेरिएशंस कैसा देना है। अगर ऐसा दुपट्टा बनवा रहे हैं उसको ब्लैक सूट के साथ लगा लें, वाइट सूट के साथ, ग्रीन सूट के साथ, मरीना के सूट के साथ लगा लें, पश्मीना के सूट के साथ लगा लें, यू नो एंड द लिस्ट जस्ट गोज ऑन, एंड दैट वे यू आर टेकिंग मैक्सिमम बेनिफिट आउट ऑफ योर आउटफिट्स।